दोस्तों, क्या आपके घर में भी कोई जोरों से खर्राटे लेता है कि जिसकी वजह से उसके आसपास सो रहे लोगों को भी परेशानी हो जाती है? तो चलिए समझते हैं कि आखिर हमें खर्राटे क्यों आते हैं। दोस्तों, जब हम रात को सो जाते हैं तब सांस लेने के दौरान हवा का भाव गले में प्रेजेंट टिश्यू में वाइब्रेशन प्रोड्यूस करता है। रात को जब हम गहरी नींद में होते हैं तब हमारे मुंह, जीभ और गले की मांसपेशियां ढीली पड़ जाती है, जो कि हमारी श्वास नली को थोड़ा सा ब्लॉक करने लगती है, जिससे सांस अंदर लेते वक्त बाहर की हवा फोर्स के साथ अंदर जाती है और टिश्यूज को वाइब्रेट करती है और हमें जो आवाज सुनाई देती है उसे ही हम खर्राटे कहते हैं। तो दोस्तों, क्या आपके घर में भी ऐसे कोई लोग हैं जो खर्राटे लेते हैं? कमेंट करके जरूर बताएं।